हेलो गाइस, आज देखिए एक लैट्रिन एक बाथरूम में छोटा सा सिंपल फिटिंग कर रहे हैं। जरी काट चुके हैं, बर्तन भी लगा दिए हैं। आज ये देखिए, यहाँ से लेके जाना है, इधर नीचे नीचे इधर ले आके खड़ा कर देना। बर्तन भी लगा दिए हैं। गलत होगा कमेंट करके बताइएगा। ओके गाइस, हेलो गाइस, देखिए हम लगा चुके हैं। आपको हम वीडियो बना के दिखा दे रहे हैं। देखिए ऐसे चला गया नीचे बेसिन के लिए, ये चला गया यहाँ पे। अब यहाँ से यहाँ निकल गया है, देख लीजिए गाइस।